जय माता दी भक्तजनो आज मैं आपको हनुमान जी का एक ऐसा मंत्र को बतलाने जा रहा हूँ जिसके जाप करने से कर्ज से छुटकारा मिलता है और आर्थिक समस्याओं को दूर किया जा सकता है मंत्र इस प्रकार है इसका 108 बार जाप किया गया है ओम नमो हनुमते आवेश आवेश ओम नमो हनुमते आवेश ऐ आवेश स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशय आवेशये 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 स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशये आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशय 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 आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशये आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशय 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 आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशये आवेशये आवे आवे स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशये आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशय आवेशये स्वाहा ॐ नमो हनुमते आवेशय आवेशये स्वाहा